आज के इस वीडियो में अपन देखेंगे कि फ्रिज का जो थर्मोस्टेट होता है वो अगर काम करना बंद कर दें या मिस फंक्शनिंग करे तो अपन उसको कैसे रिपेयर कर सकते हैं। मेरा जो फ्रिज है ऐसा ही कुछ हो रहा था उसके अंदर। तो उसमें क्या दिक्कत थी कि जो उसको अगर पूरी फुल ऑन कर दें तो वो पूरे फ्रिज में आइसिंग करता था, यहाँ तक कि दूध वगैरह जो भी रखा रहता था वो सभी बर्फ़ बन जाता था। और अगर उसको थोड़ा सा भी अपन कम करते हैं तो पूरा फ्रिज बंद होता था, सब खराब हो जाता था। तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए अपन चलते हैं इस वीडियो के साथ। तो देखते रहिए, वीडियो पूरा देखिए, डेफिनेटली आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो वीडियो को अंत तक देखिए। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों, ये अपना थर्मोस्टेट है, इसकी बल्ब है, थर्मल बल्ब। इसमें दिक्कत क्या आ रही थी कि फ्रिज अपने आप ऑटो में ऑफ ऑन नहीं हो रहा था। अगर उसको फुल्ली पे कर दे तो वो पूरे फ्रिज में आइसिंग कर रहा था, और अगर थोड़ा सा भी उसको कम करें तो फुल्ली ऑफ हो जाता था, चलता ही नहीं था। तो ये प्रॉब्लम आ रही थी। हो सकता है आपके फ्रिज में भी ये प्रॉब्लम आई हो। तो सबसे पहले अपन को क्या करना है कि ये जो पाइप है इसको निकालें इस तरह से। इस पाइप जो कि इस वायर के ऊपर जो पाइप है उसको निकाल लें, ऐसे निकल गया, ऐसे वायर हो जाएगा। इसके ऊपर कभी कभी कार्बन जम जाते हैं जिसकी वजह से ये टेम्परेचर को सेंस नहीं कर पाता है। तो सबसे पहले अपन को इसको रेगमाल से या फिर अपने बर्तन धोने का जो ब्रश होता है, वायर ब्रश होता है, उससे अपन इसको साफ़ करना है बढ़िया तरीके से। इसके ऊपर जो भी कार्बन वगैरह ना उसको एकदम क्लीन कर लेना है। और ये जो पाइप है इसको भी एकदम क्लीन कर लेना है। उसके बाद में एक बार आप इसको चेक कर सकते हैं। अगर आपका काम हो जाता है, सही चल जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो फिर दूसरी प्रॉब्लम देखते हैं। इसको कर लेते हैं, ये इसमें वापस लगा दिया जाता है। ये अपना थर्मोस्टेट है, इस तरीके से इन सबको निकाल के इसको निकालता हूँ। ये कुछ नहीं, इंसुलेटर है, यहाँ से इसको खोलना है इधर से और फिर ये पूरा सर्किट खुल जाएगा। इसमें थोड़ा लुब्रिकेशन ऑयल दे दीजिए अगर, क्योंकि कई बार हार्ड चलता है तो इसके जो सारे मैकेनिकल जो कंपोनेंट है ना वो ठीक से काम नहीं कर पाते हैं। तो उसमें लुब्रिकेशन ऑयल दे दीजिए, तो कंपोनेंटों की पेट्रोल वगैरह से सफाई करके और उसमें लुब्रिकेट कर दीजिए। आपका थर्मोस्टेट बिल्कुल सही हो जाएगा। और ये जो इधर जो स्क्रू होता है, ये देखिए, ये स्क्रू होता है, इसको डिस्टर्ब कभी भी मत करना क्योंकि ये कंपनी फिटेड होता है और ये एडजस्ट किया हुआ रहता है कि किस टेम्परेचर पर आपका ये फ्रिज ऑन है और किस टेम्परेचर पे ऑफ ऑन है। तो इस प्रकार से आप अपने थर्मोस्टेट को ठीक कर सकते हैं घर पे बैठे। थैंक यू, बाय।